हाय गाइस, कैसे हैं आप लोग। आज मैं आपको लोगों के लिए लेकर आया हूँ एक छोटा सा योग जो आपको करके बताऊँगा। सर्दी खांसी जुकाम के लिए योग जो डेली करते रहने से हमेशा हमेशा के लिए जड़ से समाप्त हो जाता है। और वैसे इस योग को सभी लोग जानते हैं, टीवी पर भी आता है। और ये योग है रामदेव बाबा का। मैंने खुद से नहीं सीखा है, ये उन्हीं से सीखा है और वो बताते भी हैं। तो मैं आज उसका एक अपना वीडियो भी बना रहा हूँ जो आप लोगों को अपने माध्यम से दिखाने जा रहा हूँ, तो ज़रूर देखें। 3 योग हैं और इस मुद्रा आसन में बैठना है। और फिर योग स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे सर्दी खांसी जुकाम, पुरानी से पुरानी खांसी हो, नज़ला हो, जुकाम हो, उसके लिए योग वो है भ्रस्तिका कपालभाति अनुलोम। तो पहले हमें करना है भ्रस्तिका। सांस को ऊपर लेना है और अंदर भरना है, छोड़ना है। धीरे धीरे लेना है और धीरे धीरे छोड़ना है। ऐसे कम से कम 5 मिनट ये पहला योग करना है। और फिर दूसरा है कपालभाति, जो इस प्रकार है। इस तरह कम से कम ये भी 5 से 10 मिनट का योग करना है। और तीसरा है अनुलोम विलोम, जो इस प्रकार है। अपने एक नाक बंद करेंगे और इससे पूरा अंदर सांस भरेंगे। फिर ये दूसरा बंद करके इस नाक से सांस को छोड़ेंगे। फिर इससे सांस लेकर फिर बंद करके इससे छोड़ेंगे। तो देखिए इस प्रकार है। धीरे धीरे लेंगे और धीरे धीरे छोड़ेंगे। पूरा अंदर तक भरना है सांस को। ये भी 10 से 15 मिनट तक किया जा सकता है। यदि इस योग को लगातार 3 महीने तक कर लिया जाए तो पुरानी से पुरानी सर्दी हो, खांसी हो, नज़ला हो, जुकाम हो, इस रोग से जड़ से छुटकारा पाया जा सकता है। तो दोस्तों, कैसा लगा हमारा वीडियो, एक बार कमेंट और लाइक करके ज़रूर बताएं। वैसे ये एलोवेरा का पौधा है, हमने इसके उपयोग का भी एक वीडियो बना रखा है, वो भी आप हमारे सर्च करके देख सकते हैं। तो
आज के लिए इतना ही। अब हम अपना वीडियो समाप्त करते हैं। बाय बाय।